सो जो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। हम आ चुके हैं नेक्स्ट गेम के साथ, इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम के अंदर। यहाँ पे हम आ चुके हैं। तो हम यहाँ के इसके सामने वाले की गाड़ियाँ बेचने वाले। अपनी बंदूक दिखा करो, ओए चल गाड़ी निकाल अपनी, चल उतर चल। हाँ भाई उतर रहा हूँ तो उतरना चल। तो निकल बढ़िया गाड़ी था। ये इसका एक नया अपडेट है गाइस, इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D का, जो काफ़ी अच्छी वैगनार अपने को मिलती है। अब इस लड़के को मार देते हैं, कुचल देते हैं, फक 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 फक। सामने जा रही लड़की को छेड़ेंगे। चलो चलो, ऐसे नहीं छेड़ेंगे गाइस, अपने अलग तरीके से आएगा। क्यों रे, कहाँ जा रहे हैं? गाड़ी को पाएंगे, तेरी जाना मारने को ही मारेंगे। फटाफट फटाफट। लगा तुझे अपने इन्फिनिटी हेल्थ सीट कट लगा लेना चाहिए। ये लड़की को मैंने गाड़ी से मार दिया, तो पुलिस ना आ जाए। इसको बॉयफ्रेंड जाए, लड़की को मार देते हैं। इसका बॉयफ्रेंड लड़की गर्लफ्रेंड है मेरे की, कंप्लेन कौन करेगा? तो अगर किसी ने बता दिया तो मुझे और जल्दी खत्म करना पड़ेगा। एक और लड़कियों को भी लिफ्ट कर रहा हूँ गाइस। ये फक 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 फक। बहुत देर हमारी में मैं ऐसे कर जाऊँ, सुपर जंप होता है, इन्फिनिटी हेल्थ चेक कोड लगा लेता। अपनी एक महिंद्रा थार लिया मैं तो लगे फट के चढ़ जाएगी। एक लड़की आ रही है, लड़की मुझे क्यों आता? फक फक। काफी अच्छे तरीके से मारी। इन लोगों को लग रहा है अपने महिंद्रा थार का पावर दिखाना पड़ेगा। मोटी चैन, मोटा पैसा दिखा दो, कोई मॉडल जैसे बर्ड में दिखे चमक ऐसी छड़ी चिल्लाओ, पैसे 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 था तेरी। पुलिस वालों को मारना चाहिए, दूसरी गाड़ी आ गलत तेरी ज्यादा बनेगा तो अभी तेरी गुंडा इसी होगा। पुलिस वाला का खागा, बंदूक मेरे पास भी है। पिछवाड़े पिछवाड़े में दूंगा, बाकी बाकी बजा दूंगा सबकी। बग्गी मैंने भग्गी में दे दूंगा गाइस इनकी। सुपर जंप का इन्फिनिटी चीट कोड लगा रखा मैंने। इस तरह फका फक देगा बढ़िया को तरह। तो मैं AWM चलाऊंगा अभी अपने अंदाज में। अंदाज मेरे अभी मैं बिना शूट किए बच गया। ये देखो मेरा अंदाज मेरे सामने वाली लड़की को मारता। बच गई फिर थोड़ा सा इस बात नहीं। फक, ये देख हाँ मेरी जान। इसके पिछवाड़े मारना तो हाँ मेरी जान, हेडसेट। लड़की आ रही है, न रहेंगे लड़की न रहेंगे बच्चे। हाँ मेरी जान, अरे पुलिस तेरी हट। हाँ मेरी जान, हट चल। जैसे तमाम है, मुझे लाखों का भरना है पेट, यूट्यूब के जरिए कमाना है पैसा। हट तेरी।
कल लड़की जा रही गाइस। मैं से लड़की को मार दूंगा, तुम लोग मुझसे चैलेंज लगा लो। 3 गोली दो मुझे। दूसरी हो गई, आखिरी गोली। प्लीज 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 प्लीज, आखिरी मौका। ओह माय गॉड, 3 मौके दिए। अबे यार मुक्का कुछ नहीं कर सक रहा, एक और मौका दे देने की गुंजाइश करेंगे। इसको भग रहा था सपना। जब देखा चौथा मौका देने चाहिए। पुलिस वाला को मार रहा, ये देखा निशाना देख रहा है मेरे, निशाना देख रहे हैं। कल निशाना तो तुम लोग ने मेरे देखा ही होगा। काफी अच्छे निशाना जी मेरे को। गिलीच है गाइस, ये यार गिलीच काफी शानदार है। इस गिलीच में पुलिस वाले से बच के सीधा अपने घर आ सकते हैं बॉडी बनाने। खचाखच खचाखच। अच्छा लगा ना मेरे गाइस गिलीच। अगर आपका भी गिलीच लेना है तो #123 #123 डायल करिए। आपके साथ एक ग्लिच आई कर, इसको मैं लगाता हूँ कॉल इन्फिनिटी हेल्थ शीट कोड, और इसको मैं लगाता हूँ सुपर जंप का इन्फिनिटी हेल्थ शीट कोड। क्या ये मैं समुंदर नाक पाऊंगा फ्रैंकली का? स्विमिंग पूल क्या मैं नाक पाऊंगा? स्विमिंग पूल नाक सका। पुलिस स्टेशन चलते हैं थोड़ा सा। फ्रैंकली चच्चे घर के सामने सीधा पुलिस स्टेशन है, तो चल कर देखा जाए क्या हाल चाल है पुलिस स्टेशन में। चल छोड़ दी पुलिस स्टेशन की, पुलिस स्टेशन में पगला गए हैं। और चच्चा बड़ा सुन आ रहा कहाँ, कहाँ रे चच्चा, कहाँ, कहाँ रे चच्चा, कहाँ रे चच्चा, कहाँ रे चच्चा। सीधे हेड शॉट मारा मैंने इसका। हम टेस्टी वाला का रिसेप्शन नहीं है। कार पुलिस वाले यार महंगा मरिएला मार देता। नहीं तो सामने खड़ा मार चल काज कर तेवन दे कर मुंह कट्टा रहा मार से। ले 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 तमाशा समझने आ सकते हैं वरना पेट पानी का बनाया 30 नया खाना खा रहे हैं। आपका पर मुंडा टाणी कर साल हट। ऐसा शेर करना आती मैं कहा न धंधा काम न तो ढंग से करते नहीं। अरे चल कहाँ जा रहा? चल तेरी गाड़ी दे अपनी जा। पैसा खत्म हो गया फ्रैंकली चाचा का, गाड़ी नहीं मंगवा सकते, दूसरी का गाड़ी सीनने में ना लगी मैंने अपना। ये बड़े शानदार जगह है मेरे को दिख रही है, इसके अंदर जाकर देखा था। इधर लाखों का भरना है पेट। लाइक एंड सब्सक्राइब। जी मैं एक और नई दुनिया में आ गया हूँ, प्रकट हो गया। ये लाखों का भरना है। ये जगह कैसी है बे? इसका डर बाज अंडा कसने का। तेरे बिना
आई बड़े छोटे दरवाजे यहाँ पे। कार्य फ्रैंकलिन अच्छे क्वेश्चन का अनुमति नहीं आती है। फ्रैंकलिन अच्छा बुरा जहाँ एरोप्लेन उठा ले जाए। हाँ काजे भी चीजें नहीं समझ आ रही। इसके अंदर घुसना, इसके अंदर घुस के देखते हैं गाइस। मैं एक चीज ऐसा करता हूँ, यहाँ पे गाड़ी लगा देता हूँ, गाड़ी के ऊपर चढ़कर सीधा हो जाऊंगा। तो मेरे ख्याल से कौन सी गाड़ी सूटेबल रहेगी यहाँ के लिए? थार देखो एक बार, गैस का कवर अच्छा रहता है। अबे यार थार के ऊपर हंस कूद है। हाँ अब सही है, थोड़ा सा अच्छा लगा मेरे को भी देखने। तो आई थिंक काफ़ी दूर है। एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग को कूदना हमारे स्पाइडरमैन कहलाता है। स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन तूने चुराया मेरे दिल का चैन। फका क्या गाड़ी आ रही है? गाड़ी मुड़ी है कम का देखा है। गैंगस्टर जो गैंगस्टर लोग होते हैं ना, वो अपने चेहरे में मास्क लगाए होते हैं। क्या लगाए होते हैं? मास्क। मेरे तो ऐसा मास्क को दिख नहीं रहा। मास्क क्यों फ्रैंकली चाचा है लड़की। जब भी कोई लड़की देख मेरा दिल दीवाना बोले। हले हले कहाँ जा रही है मैडम जी? आगे वो वाली पसंद है मेरे को। मैडम जी फ्रैंकली चाचा जी अपना। मैडम जी मैडम जी फ्रैंकली चाचा का इग्नोर ना कर। अच्छा बेटा फ्रैंकली जैसे घर देखेगी ना, इसका पैसा इतना ज़्यादा कि जैसे करोड़ों खरीद ले घर। आए हाय कहाँ मार रही है जाने मन है बटांग क्या? कहाँ मारते हैं? ले मेरे भी एक मुक्का है। फक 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 इसके खेले मजा आ रहा है। डिगडिया इसके करे फक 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 एक के हट्टे मैंने कर दी। अब मैं चलता हूँ दूसरे के पास। कुछ ये मैंने पुलिस स्टेशन के साथ पुलिस खत्म कर दी थी। इसके साथ थोड़ा खेलता हूँ डॉक्टर रान के साथ। कुछ अच्छा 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 आई आई हिया हुया हिया हुया हिया हुया हिया नीले मेरे मुक्का का फक। इसके कहाँ मारो बाटा में मारना। फका पक पका पक ले साली। फ्रैंकली चाचे से पंगा लेगी गड़ा। चल निकल। झुक गई क्या कर रही है? झुकी की है वे? इसको अपने औकात दिखाने पड़ेंगे हैं। ये रेपा नहीं गैंगस्टर है। तो गैंगस्टर नहीं हुआ। एक लड़की जब भी कोई लड़की देख मेरा दिल दीवाना होले होले। गलत जगह आ गया थोड़ा सा गाइस। हल्का हाँ वो रही। थोड़ा तो भगते भगते हल्टा फका फका फक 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 फका। जी वाली तुमसे भी बढ़िया बे। अरे यार टाइमिंग पर जंप मार दे कटा है नहीं। खापरी में ना कूद जाए लेकिन मार जाए। क्यों चलेंगे क्या? ग्लास
इसलिए क्या मैं कम मारा करें, बहुत कमजोर है, बड़ा कमजोर है इस। ऐसे परे है ना, इसको किसी ने मार डाला बेरहमी। फिर हम इसको बंदूक से मारेंगे, हम इसको गैंगस्टर तरीके से मार। गैंगस्टर नहीं जो रैपर है, जो ड्राइवर नहीं गैंगस्टर है। पुलिस स्टेशन में जाके थोड़ा सा हाल देखें कैसे है, बेहाल तो नहीं है पुलिस स्टेशन के हाल। एक और पुलिस के साथ अपना सामना होने वाला। कुछ कर ही नहीं रहा अपने साथ, इसका मैं थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट मच के साथ ऐसा करेंगे, किसी ने देख कर ना होगा। इसके बग्गी बग्गी में बम लगा दिया, इसके आगे और पीछे साले के सगले पीछे बम बम लगा दिया। AK-47 ला है ना, इतनी औकात इसकी। इसको पूरा हम बम भी बम से ढक देंगे, समझ रहे हैं। अलग ही मजा है, खुद ही अपने आप को ढका रहा, उधर 360 घूम रहा है। हमें क्या है, और थोड़ा सा मैं उसके साथ और एक्सपेरिमेंट करूंगा गजब वाला। कौन सा वाला? गजब वाला। देखो मैं करता कैसा हूँ। मैं इसके इर्द गिर्द से पूरा मैंने बम जलाता ही लाता है गाइस। अब मैं देखो मैं इसके ऊपर कैसे टैंक की बरसात करता है। मैं इसको टैंक से घेरने वाला हूँ। कैसे घेरने वाला हूँ? टैंक से। काफी मजेदार होने वाला है।